हेलो अस्सलाम वालेकुम भाई, वेलकम बैक टू माय न्यू व्लॉग गाइस। एकदम आप ठीक होंगे नहीं। तो आज का व्लॉग में गाइस कुछ सीन यूं है कि कुछ और होने वाला है। क्यों? क्या हुई गाइस अभी तक तो मुझे भी नहीं पता क्या होने वाला है, तो आज के व्लॉग को स्टार्ट करते हैं। भाई खाना आ चुका है और अंदर से देखो क्या लेयर बनी हुई है, क्या बात है, मजे का नाश्ता, मजेदार। तो गाइस सब सरप्राइज क्या है गाइस, देख सकते हो यहाँ पे मैं लेके आ चुका हूँ क्रैकल्स क्लैकर्स, पता नहीं क्या कहते हैं गाइस। मैंने आपको पिछले व्लॉग में रिवील कर दिया था, वो सरप्राइज था, लेकिन ये वाला व्लॉग था जिसमें मैंने रिवील करना था, लेकिन मैंने पहले रिवील कर दिया। तो चलो कोई बात नहीं, फटाफट से गाइस आप देख सकते हो आज मैं ये क्रैकल्स के साथ करके दिखाऊंगा ये कैसे करते हैं, लेकिन मुझे भी नहीं आता, लेकिन ट्राई करेंगे। ट्राई करने में क्या चाहता है, तो आज की वीडियो को तो गाइस फटाफट से इसको ट्राई कर लेते हैं गाइस। ये रहा, पहले तो हमें पता नहीं, मैंने सीखा था एक बार, इसको यूं करते हैं उसके बाद, अरे भाई ये क्या हो गया, चलो कोई बात नहीं, नेक्स्ट बार ट्राई करते हैं। ये अरे भाई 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 होने ही वाला था, बस थोड़ा ही रह गया, चलो कोई बात नहीं, अब दोबारा से ट्राई करते हैं। गाइस यूं करना बहुत ज्यादा इजी है, यही कर लेते हैं, यही ज्यादा अच्छा लग रहा है। अरे भाई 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 फटाफट से गाइस इसको करते हैं, एक काम करते हैं, यूं भी ट्राई कर लेते हैं। ये ओ भाई हो गया नहीं। अब गाइस इसको यूं ट्राई करते हैं, ये अरे भाई गाइस मुझसे हो ही नहीं पा रहा, मैं क्या करूं गाइस, मुझसे हो ही नहीं रहा, मैं क्या करूं। और गाइस आपने लाइक सब्सक्राइब नहीं किया तो लाइक सब्सक्राइब करो, फिर मेरे से हो जाएगा। फटाफट से लाइक सब्सक्राइब करो। इस वीडियो में मैं करता हूँ 100 लाइक से एम का, फटाफट से कर देना। फटाफट से दोबारा करते हैं स्टार्ट। और भाई यार फिर भी नहीं हुआ। मैंने देखा था उसमें, उसने कहा था कि पहले ना आपको यूं जैसे ये बराबर लाइन पे आ जाएगा, उसके बाद एकदम से खींचना और उसके बाद फिर हो जाएगा। तो अब हम एकदम से खींचने की कोशिश करेंगे, देखते हैं होता भी है कि नहीं। एंड अरे भाई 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 वो तो वहीं पे रुक गया। हुआ। अगर वीडियो में आया तो गाइस देख लेना, मेरे ख्याल से हुआ था। 3 ट्राई। अरे भाई नहीं हो रहा, छोड़ो इसको गाइस, इसको छोड़ो, हम एक और चीज भी ट्राई करते हैं। आप यूं करते हैं, यूं भी होता है, अरे यूं नहीं, हाथ पे लग रही है भाई। अरे नहीं यार कैसे करते हैं, वो भी मैं भूल गया क्या, यूं नहीं यार, वो कैसे था मुझे समझ नहीं आ रहा। यूं होगा। यूं भी हो सकता है। अरे भाई मेरी शक्ल नहीं नजर आ रही क्या, हाथ पे लग रही है, यूं कर सकते हैं। गाइस कैसा लगा भाई, कैसा लगा, अच्छा था ना गाइस। ये वाला बहुत मजे का था गेम गाइस, मजा आया। अरे चोटी काट ना ले। सो गाइस कैसे लगे आपको वीडियो पसंद तो लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलता है नेक्स्ट व्लॉग में, गुड बाय।